आज एक कविता है, चिड़िया कहाँ गई। पहाड़ पर बैठ गई है वह, शहर छोड़कर चली गई है वह, पेड़ों का भी छोड़ रही है दोस्ताना। सुनती है नदी को, बहती है नदी के संग संग, करती है बस जंगल में बातें। नहीं बैठती अब दरवाज़ों पर, नहीं चहकती अब घर की मुडेरों पर, चली गई है शहर से बाहर। कब आएगी वह नींद सी वापस, बुलाओ उसे, दाना पानी दो उसको, कैसे रहेगी जंगल में चिड़िया, जंगल में।